हेलो एवरीवन, कल बेटी को ऑफिस से ये प्लांट मिला, बहुत सुंदर प्लांट क्रेसुला का, और पॉट भी बहुत सुंदर, पर इसको नज़र लग गई। उसकी पॉलीथीन ना नीचे से कमज़ोर थी और नीचे से घर पहुंचने के बाद निकल के टूट गया। और पहले बहुत खुश थी, फ़ोन पर ही उसने बताया था, और घर आकर थोड़ी दुखी हुई। तो कोई बात नहीं, मैं इसको रिपोर्ट कर देती हूँ। ये मैंने सकुलेंट के लिए बिल्कुल वेल ड्रेन मिट्टी तैयार करी है, बहुत अच्छी मात्रा में रेता है, मैंने थोड़ा फंजीसाइड भी डाला, और इसमें लगा दूँगी ना, और पौधा बहुत सुंदर लग रहा है। जब ये अच्छे से चलेगा तो खुश हो जाएगी वो। थैंक्स फॉर वॉचिंग।